इस साल होली के त्योहार को लेकर देश भर के लोगों में हर्षोल्लास का माहौल है। देश भर में लोग होली के रंग और जश्न में सराबोर हैं और एक दूसरे पर रंग लगाकर होली खेल रहे हैं। होली के त्योहार की वजह से बाजारों में भी खरीदारों की भारी भीड़ है और देश भर के व्यापारियों में भीड़ देखकर खुशी देखते ही बन रही है। जानकारों की माने तो पिछले वर्षों की तुलना में देश भर में होली के दौरान कारोबार में लगभग 50% की वृद्धि होने का अनुमान है और इस वृद्धि की वजह से 50,000 करोड़ रुपए से अधिक का कारोबार होने की संभावना है। अकेले दिल्ली में करीब 5,000 करोड़ रुपए के कारोबार की उम्मीद लगाई जा रही है। पिछले वर्षों की तरह व्यापारियों और आम लोगों दोनों ने होली के दौरान बिकने वाले चीनी सामानों का पूरी तरह से बहिष्कार किया है। देश में होली से जुड़ी वस्तुओं का आयात करीब 10,000 करोड़ रुपए का होता है, जो इस साल ना के बराबर रहा है। हर वर्ष की तरह इस बार भी होली पर भारतीय उत्पादों का बोलबाला रहा और इस बार एक अनुमान के अनुसार लगभग 50,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का व्यापार होली पर हुआ, जिसमें लगभग दिल्ली में लगभग 2500 से 3000 करोड़ रुपए का ये व्यापार हुआ। जहां गुब्बारे की लगातार मांग रही, वहाँ चंदन, पिचकारी और इस प्रकार की अनेक वस्तुओं की मांग रही। विशेषता ये थी कि सारा सामान जो बाजार में मिल रहा है वो विशुद्ध रूप से भारतीय सामान है और परंपरा जो पहले चीनी सामान जो यूज़ किया जाता था, चीन का लगभग पूरी तरीके से न केवल लोगों ने बल्कि व्यापारियों ने सबने मिलकर के बायकॉट किया है और होली इस बार विशुद्ध रूप से भारतीय होली के रूप में मनाई जाएगी पूरे देश में। होली का त्योहार नजदीक आते ही दिल्ली के सभी थोक और खुदरा बाजार पूरी तरह से सज गए हैं। सभी बाजारों में न सिर्फ रंग और पिचकारी बल्कि होली से जुड़ी अन्य चीजें भी खरीदने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ रही है। खासकर मिठाई की दुकानों पर गुजिया जैसी पारंपरिक होली की मिठाइयों की अच्छी खासी बिक्री देखी जा रही है। आपको बता दें कि होली का त्योहार 24 और 25 मार्च को मनाया जाएगा। 25 मार्च को रंग वाली होली मनाई जाएगी और 24 को होलिका दहन होगा। हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मत भूलें।